कंटेंट आपके लिए एकदम बॉम्ब कंटेंट लेके आया हूँ। जैसे कि आपने टाइटल पढ़ा होगा क्या है क्या नहीं, तो मैं आपके लिए एकदम बॉम्ब कंटेंट लेके आया हूँ। तो जैसे कि हम आपके लिए खुद के लिए तो बहुत कुछ करते हैं, जैसे कि कैरेटिंग करवाते, बाल कलर करते। तो मेरे बाल बहुत छोटे किए हैं, थोड़ा मेरे हेयर फॉल हो रहे थे इसलिए मैं बाल छोटे कर दिए, तो हो जाने दो। तो हम खुद के लिए जिम लगाते, नए नए कपड़े लेते, नए शूज़ लेते। तो हम खुद के लिए करते पर दूसरों के लिए करते हैं। जैसे कि मतलब कि हम दूसरों के लिए मतलब जैसे बोल सकते तो एनिमल्स के लिए कुछ नहीं करते। तो मैं सोचा एनिमल्स के लिए कुछ तो करूँ। जैसे कि स्ट्रीट डॉग्स रहते हैं, उनको कोई केयर नहीं करता, ऐसे मारते फिरते, देखा ही होगा आपने वीडियो बहुत सारे। तो मैंने सोचा कि अलग कुछ तो करें। तो मैं सोचा कि आज जाके कुछ जो एनिमल्स रहते हैं उनको कुछ तो खिलाऊंगा, फीड करूँगा। तो हम लोग अभी देख सकते हैं, हम लोग बिल्डिंग नीचे आ चुके हैं। तो मेरा दोस्त अभी आ रहा है, पता नहीं आया कि नहीं, वो पैसे लेने गया है। तो जाएंगे हम लोग फिर। तो अभी से कुत्ते आने चले हुए देख सकते हैं भाई, कितना ऑलरेडी बाद में खिलाएगा, जो टेंशन मत लो। तो अभी हम लोग जाएंगे। पहले मैं क्या लूँ समझ नहीं आ रहा, जाके बिस्किट सब ले लेंगे। तो देख सकते हैं आप, मैंने बिस्किट्स और ब्रेड ले लिया है। तो सिर्फ यहाँ पे कुत्ते दिख रहे हैं। मैं अभी सुबह जाके देख के कुत्ते थे, अभी सिर्फ एक ही कुत्ते दिखे। तो देखते हैं, उसको खिलाते हैं हम लोग। और कोई कुत्ते आते हैं, देख सकते हैं वहाँ पे भी कुत्ते जाते, देखते कुत्ते लोगों को खिलाते। तो चलो जाते हैं। घर पे पहुंच चुके देख सकते हैं। तो किसी किसी को लगता है कि मैंने सब शो ऑफ के लिए किया है, मुझे जो लगता है मैंने शो ऑफ के लिए किया है। तो मुझे जितना लगा मैं कर सकता उतना मैंने कर दिया। तो आप भी ऐसे ही करते जाना, क्योंकि देखा रहेगा आपने बहुत सारे वीडियो में कि डॉग्स को कैसे ट्रीट करते। तो मुझे अच्छा नहीं लगता ऐसे डॉग्स को ट्रीट करते समय देखते। तो मुझे लगा कि कुछ ना कुछ तो करना चाहिए। तो जैसे मैंने कर दिया। तो आपको अच्छा लगा तो जाके शेयर सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को।